हेलो सो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज है ट्यूसडे और देखो गाइस, आज का ब्लॉग मैं छत से स्टार्ट कर रहा हूँ क्योंकि भाई आज है ट्यूसडे। तो मेरा इंस्टीट्यूट भी भाई आज बंद है क्योंकि भाई मेरा इंस्टीट्यूट संडे को नहीं बल्कि ट्यूसडे को बंद रहता है। जैसा कि आप लोगों को मैंने कितने ब्लॉग में बताया हुआ है कि मेरा इंस्टीट्यूट संडे को नहीं बल्कि ट्यूसडे को बंद रहता है। तो गाइस अभी का सीन ऐसा है कि अभी मैं निकलने वाला हूँ राइड पे क्योंकि भाई अभी तो मुझे टाइम मिलता नहीं क्योंकि भाई मेरा इंस्टीट्यूट था शाम में, लेकिन भाई सर ने सुबह में कर दिया, इसीलिए भाई अब टाइम मिलता नहीं। मैं सुबह में जाता हूँ तो भाई आता हूँ 10 से 11 बजे के करीब में। तो उस समय तो भाई आपको पता है कि मैं दिखाता हूँ ब्लॉग में भाई एकदम मस्त धूप निकल जाती है। तो गाइस उस समय तो राइड पे जाने का कोई मतलब नहीं बनता। तो अभी फाइनली आज मेरा इंस्टीट्यूट बंद और आज थोड़ा थोड़ा धुंध भी है, देख ही सकते हो आप। तो और भाई अभी पता है, अभी आप लोग को दिखा नहीं सकता यार, लेकिन भाई अभी थोड़ा थोड़ा हवा भी चल रही है, बस तेज़ नहीं चल रहा, बस थोड़ा थोड़ा ही चल रहा है। मुझे नहीं पता कि कैमरे में सुनाई दे रहा है या नहीं, बट भाई हवा भी चल रही है। तो अभी फाइनली अभी हम लोग निकलेंगे राइड पे और भाई राइड से आएंगे, उसके बाद देखेंगे क्या सीन है। और जैसे कि आप लोगों ने पिछले वाले ब्लॉग में देखा कि हम लोग ने अपने बसंती को भाई मस्त रिपेयर भी करवा लिया है। तो अभी चलते हैं, शूज़ वूज़ भी डालते हैं क्योंकि भाई हवा चल रही है और भाई ठंड भी आज थोड़ी मोड़ी है, लेकिन भाई अब ठंड नहीं पड़ती उतना, लेकिन आज थोड़ी है। तो भाई अभी चलते हैं, शूज़ वूज़ ही डालेंगे और भाई अपनी बसंती को भी नीचे उतारेंगे, उसके बाद निकलेंगे राइड पे। तो भाई अभी शूज़ वूज़ भी मस्त डाल लिया। तो गाइस ये देखो, ये है अपनी बसंती मस्त खड़ी हुई। तो अभी फाइनली से नीचे उतारते हैं। With froze, cold night and the winter hot gold. Sorry that I fall away sometimes. Sorry that I fall away sometimes. Yeah, the end. फाइनली हाईवे पे पहुंच चुके, तो अभी अपने बसंती को मस्त वाली भगाते हैं अभी मस्त। और अभी देखो भाई, अभी फाइनली सूरज भी निकलने ही वाली है, तो अभी जल्दी चलते हैं और राइड करके घर पे आना होगा क्योंकि भाई अब ज़्यादा धूप निकल जाएगी तो भाई करने में कुछ मज़ा भी नहीं आता। Got to end it all on the weekend. Sorry that I feel that way sometimes. Sorry that I feel that way sometimes. Oh, yeah. You don't really wanna know me. Hanging in the corner with a nose deep. High on whatever they sold me. That's the old me, yeah. 6 years later trying to find me. Still trying to figure out the mind. तो गाइस अभी सुबह सुबह पूरा मार्केट बंद है यहाँ का मस्त वाली। अभी तो मैं कुछ खाता बट तो अभी फाइनली मैं मार्केट में। तो अभी उज्जवल गया आगे राइड करने अकेले क्योंकि भाई मैं 2 आदमी था। तो अभी उज्जवल गया अकेले राइड करने, तभी वो आएगा, उसके बाद हम लोग फिर से चलेंगे घर की ओर। तो गाइस फाइनली अभी ये भी आ गया, तो अभी मैं पीछे बैठने वाला हूँ, अभी ये राइड करेगा। तो गाइस ये फाइनली ड्राइव कर रहा है उज्जवल और मैं पीछे बैठा हुआ। भाई मस्त मजा आ रहा है अभी, भाई एकदम थोड़ा थोड़ा हवा चल रहा है, धूप पे मस्त निकलने वाली। तो अभी फाइनली चलते हैं घर पे जल्दी से, और घर पे भी कुछ काम है तो अभी चलते हैं घर पे जाके देखते हैं क्या काम है। Looking for the love inside me, inside me. तो गाइस अभी फाइनली मैं साइकिल ड्राइव कर रहा हूँ क्योंकि भाई अब देख ही सकते हो अभी खटारा रोड है। तो फाइनली उज्जवल तो भाई गिरा ही देगा, पता है मेरे को। तो अभी मैं ही ड्राइव कर रहा हूँ, तो अभी चलते हैं घर पे। अभी घर यहाँ से कुछ दूरी पे ही है, तो अभी चलते हैं घर पे जल्दी से। तो अभी फाइनली घर पे भी पहुँच चुके हैं। तो अभी मैं घर पे भी आ चुका। तो गाइस अभी ये देख रहे हो खेत, कभी मैं खेत में आऊँ तो अभी मुझे काम मिलेगा कि भाई इतना ज़्यादा जो आप गंदा देख रहे हो ना। फाइनली मैंने भाई आप लोगों को मैंने पिछले वाले ब्लॉग में दिखाया था कि भाई जो इधर भाई बहुत ज़्यादा लकड़ी था। तो फाइनली मैंने उसे इकट्ठा करके तो भाई कल ही रख दिया, और भाई कल मैंने ब्लॉग भी नहीं किया। तो फाइनली आज मैं ब्लॉग कर रही हूँ, तो कल उसे भाई सब साफ करके हटा दिया। और फाइनली अभी जो इतना ज़्यादा गंदा है ना, तो अभी इस सभी गंदे को भाई आज मुझे हटाना है, और उसके बाद इसमें बीज भी रोपना है क्योंकि भाई अभी इसलिए मैं सुबह में कर रहा हूँ क्योंकि भाई जब धूप निकल जाती है तो फाइनली अब तो धूप निकलने वाली, लेकिन भाई थोड़ी देर में मैं कर लूँगा जैसा। और उसके बाद भाई इसमें बीज भी रोपना है, तो भाई फाइनली चलते हैं, जल्दी से साफ करते हैं और उसके बाद भाई बीज रोपते हैं। तो क्या अभी खेत का काम पूरा हो चुका है और भैया लोग आए हुए हैं अभी दूरा पर क्रिकेट खेलने के लिए। तो अभी फाइनली चलते हैं क्रिकेट खेलते क्योंकि भाई अभी धूप थोड़ा थोड़ा ही निकला हुआ है, पूरा धूप नहीं निकला हुआ। तो भैया लोग आए हुए हैं, तो अभी क्रिकेट खेलते हैं और उसके बाद भाई आपसे मिलते हैं। फाइनली क्रिकेट वगैरह भी मस्त खेल लिया। तो गाइस अभी आप देख ही पा रहे हो धूप भी कितना है। तो अभी तो फाइनली बसंती को लेकर डोले नहीं निकल सकते। तो अभी फाइनली चलते हैं, थोड़ी पढ़ाई कर लेते हैं क्योंकि भाई पता है ब्लॉग करते नहीं तो भाई पढ़ाई भी नहीं कर पाता मैं अच्छे से। तो अभी फाइनली चलते हैं, अभी धूप है तो भाई अभी तो कहीं निकल नहीं जा सकते अपनी बसंती को लेके। तो फाइनली चलते हैं, थोड़ी पढ़ाई कर लेते हैं और उसके बाद जब पढ़ाई कर लेंगे, जब भाई थोड़ी धूप खत्म होगी उसके बाद अपनी बसंती को लेकर डोलने निकलेंगे क्योंकि भाई अभी पढ़ाई भी थोड़ी कम हो गई। तो अभी फाइनली चलते हैं, अभी पढ़ाई करते हैं उसके बाद भाई जब अभी धूप पे तो कहीं निकल भी नहीं सकते। तो फाइनली चलते हैं, पढ़ाई करते हैं उसके बाद निकलेंगे बसंती को लेकर डोलने। तो गाइज ये देखो, ये है हमारा स्टडी टेबल। गाइज मैं इसी पे बैठ के पढ़ाई भी मस्त कर लेता हूँ और इसी पे बैठ के मैं एडिटिंग भी मस्त कर लेता हूँ। तो अभी फाइनली अभी धूप है बहुत, तो अभी चलते पढ़ाई करते हैं और पढ़ाई करने के बाद जब थोड़ी धूप कम होगी उसके बाद चलेंगे अपनी बसंती को लेके डोलने।
बज रहे शाम के 4 साढ़े 4 और गाइस अभी पढ़ाई वगैरह भी मस्त हो चुका है और अभी धूप भी मस्त हट चुकी है। तो अभी ना मतलब कि मैंने आज सुबह में जाके देखा था, तो फाइनली आज मैंने एक डेस्टिनेशन देखा, वहाँ पे भाई बहुत ही खतरनाक ऑफ रोड है। तो अभी फाइनली अभी अपनी बसंती को उठाएंगे और उसके बाद चलेंगे वहीं पे ऑफ रोड करने, क्योंकि भाई अभी भाई धूप भी मस्त हट चुकी है। तो अभी पोपट हो गया, अभी भैया लेके साइकिल गया हुआ, तो अभी फाइनली वो कुछ देर में आएगा तो उसके बाद चलेंगे। ओके गाइस अभी शाम हो रही तो जैकेट वैकेट भी मस्त डाल लेते क्योंकि भाई अगर उधर से आने में लेट हो जाएगी तो ठंड भी नहीं लगेगी। तो भी जैकेट भी मस्त यहाँ पे मेरा लगा हुआ है, तो फाइनली इसे डालते हैं जल्दी से। गाइस अभी भैया तो बसंती को अपने लेके गए थे, तो अभी फाइनली भैया भी आ चुके हैं और अभी देखो मैंने अपनी बसंती को भाई कहाँ पे घुसा दिया। अभी देख ही पा रहे होगा, अभी इधर कोई रास्ता नहीं है, बस भाई मैं घुसा दी अपनी बसंती को। आपको पता है कि मैं तो अपनी बसंती को भाई जिधर तिधर घुसाते ही रहता हूँ। अभी देखो बस पतला सा रोड है, इससे बस पैदल जाने का रास्ता है, तब भी मैंने इसे इसमें घुसा दिया। तो अभी फाइनली मुझे सीधे जाना है और इधर से ही उधर ही ऑफ रोड है, तो फाइनली थोड़ा बहुत ऑफ रोड करेंगे, उसके बाद फिर घर पे आ जाएंगे। गाइस अभी फाइनली भाई अच्छे से चल, तो गाइस अभी फाइनली हम लोग को निकलना है एकदम सीधे, और भाई इधर से सीधे सीधे निकलते ही ऑफ रोड रहते, तो फाइनली अभी थोड़ा बहुत ऑफ रोड करेंगे और उसके बाद भाई फिर से चल जाएंगे घर पे। भाई ये देखो भाई कहाँ अपनी बसंती को घुसा देता हूँ मैं तो लिटरली। गाइस भाई मैंने 1-2 दिन हुआ है अपनी बसंती को बनाए हुए, और भाई लगता है कि फिर खटारा बना ही लूँगा मैं इसे। कोई ना भाई, अपनी बसंती को तो भाई ऑफ रोड करना ही करना है भाई, कैसे भी करके। अभी देखो भाई कितना खतरनाक टर्न मारने वाला हूँ मैं। अबे भाई लिटरली गाइस इतना पतला रोड में ना बैलेंस करने में, पता है मैं एक हाथ से फ़ोन पकड़ा हूँ और बस एक हाथ से मैं साइकिल को बैलेंस कर रहा हूँ, समझ ही सकते हो आप। तो अभी फाइनली निकलते हैं ऑफ रोड के लिए। तो गाइस अभी फाइनली खटारे रोड पे पहुँच चुके हैं। अभी ये देखो मेरे सामने एक ट्रैक्टर लगा हुआ है, यानी ट्रैक्टर भी निकल चुका। तो गाइस अभी देखना मैं अपनी बसंती को कहाँ घुसाने वाला हूँ। अभी देखो फाइनली अपनी बसंती को इधर ले आया। अब देखना गाइस, अब इधर से भाई खतरनाक ऑफ रोड शुरू होती है। अभी फाइनली देखते जाना भाई, यहाँ से मिट्टी निकली हुई है, इसीलिए भाई देख ही पा रहे होगे। भाई कैमरा तो हिल ही रहा होगा, क्योंकि भाई कोई मेरा मोटर ब्लॉक करने का सेटअप है नहीं। मैं जब भी भाई ऐसा ब्लॉक करता हूँ मैं आप लोग को बराबर बताते रहता हूँ। तो गाइस अभी मैं अपनी बसंती को भाई इसके अंदर ले जाने वाला हूँ, तो आप लोग देख ही पा रहे हो भाई कितना ज़्यादा गड्ढा है इसमें। तो अभी फाइनली अपनी बसंती को ले जाएंगे। पता है गाइस अपनी बसंती को बनवाई भाई अपनी 2 दिन भी नहीं हुआ, अभी फाइनली अपनी फिर से बसंती को भाई अपनी गड्ढा में ले जा रहा हूँ। तो मुझे पता है कि अपनी बसंती भाई फिर टूटने वाली है, तो इसे फिर से सर्विस करवाना ही होगा। तो अभी फाइनली मुझे तो पता, आप लोग को पता होगा कि मैं तो अपनी बसंती को भाई बराबर ऑफ रोड कराते ही रहता हूँ। तो फाइनली आज मुझे ना ये डेस्टिनेशन मिला भाई, बहुत खतरनाक है। तो आज फाइनली मैं इसमें थोड़ा बहुत ऑफ रोड करूँगा, उसके बाद भाई फिर चलेंगे घर पे, और शाम भी होने वाली है अभी, जल्दी से थोड़ा बहुत ऑफ रोड करते हैं। और ये पता है कि मेरे पास कोई ट्रैपॉड वगैरह भी नहीं है, इसलिए मैं अपने हाथ से जो थोड़ा बहुत ही आपको दिखा सकता हूँ मैं। और मैं किसी को लेके साथ में भी नहीं है, मतलब वो रिकॉर्डिंग करेगा और मैं भाई ऑफ रोड कर सकूँ, इसीलिए मैं थोड़ा बहुत ऑफ रोड करूँगा, और मुझसे जितना हो सके मैं आप लोग को उतना दिखाऊँगा। तो अभी फाइनली चलते हैं, थोड़ा बहुत ऑफ रोड करते हैं। I don't know, you know I feel that way sometimes. Don't know why I feel that way sometimes. Yeah, think all we can say that on the week. आज तो अपनी बसंती की भाई हवा टाइट कर देने वाला हूँ मैं। अभी फाइनली भाई कोई पकड़ने वाला रहता ना, अगर मेरे पास ट्राइपॉड रहता तो भाई मैं उसके वहाँ पे लगा देता, उसके बाद भाई साइकिल को ऊपर चढ़ाता। तो फाइनली अभी तो मैं एक हाथ से पकड़ा हूँ, इसीलिए भाई उतना अच्छा बैलेंस करने में भी नहीं बना। तो मैं आप लोग को थोड़ा बहुत दिखा के उसके बाद भाई अब अच्छे से ऑफ रोड करके उसके बाद चलेंगे घर पे। अभी थोड़ा बहुत ऑफ रोड कर लिया, तो अभी फाइनली अभी निकलते घर पे। और भाई मैं घर पे रोड से नहीं जाने वाला, अभी ना मैं ऑफ रोड टाइप ही, मतलब कि माटी वगैरह का रोड ही है, उसी में मतलब कि बहुत सारा गड्ढे वगैरह, उसी में अपनी बसंती को उसी तरफ से ले चलेंगे। तो अभी चलते उधर से भी। इधर तो पता है मैंने आप लोग को अच्छे से दिखा भी नहीं पाएगा, क्योंकि मेरे पास अच्छा ट्रैपॉड वगैरह था नहीं, इसलिए मैं उसे स्टैंड वगैरह पर रख कर उसके बाद मैं अपने ऑफ रोड कर सकता हूँ। मैंने तो भाई मस्त ऑफ रोड किया, लेकिन भाई आपको नहीं दिखा पाया, मुझे अफसोस है। तो फाइनली मैं कुछ दिन में सेटअप कर लूँगा अच्छे से। तो अभी फाइनली चलते हैं उधर से, रोड से नहीं जाने वाला, अभी मैं निकलूँगा ऐसे ही, और भाई उधर से निकलूँगा घर पे। अभी देखो गाइस अभी सनसेट भी होने वाली है। ये देखो गाइस यहीं पे मैंने ऑफ रोड किया, और ये देखो गाइस कितना ज़्यादा गड्ढा है ना इसके अंदर। भाई यार बताओ यार कितना ज़्यादा गड्ढा है ना इसके अंदर। तो गाइस अभी जो आप देख रहे हो ना सीधे बगीचे वगैरह, उसी में से मैं अब निकलने वाला हूँ मैं अपने घर की तरफ, को भी लेके चलते उधर। कम ऑन बसंती चल ले।
अभी देखो गाइस मैं किधर किधर से निकाल रहा हूँ अपनी बसंती को, लिटरली गाइस। अभी इधर से रास्ता भी नहीं है, तभी मैं अपनी बसंती को भाई इधर घुसा दिया। मुझे लगता है कि अपनी साइकिल भाई फिर से पंचर होने वाली है, पता है मेरे को, क्योंकि भाई जब भी मैं इधर ऐसे रास्ता में लेके आता हूँ बसंती को पक्का भाई पंचर हो जाती है। तो मुझे लगता है कि भाई अभी फाइनली फिर से पंचर बनवाना पड़ेगा भाई। मैं कंचर बोल रहा हूँ, सॉरी भाई, पंचर बनवाना ही पड़ेगा। अभी देखते हैं, पंचर तो मेरे हिसाब से हो जाएगा, मेरे को पता है, क्योंकि भाई जब भी मैं ऐसे रोड में लेके आता हूँ ना पक्का अपनी बसंती भी पंचर हो ही जाती है। अभी देखो गाइस पूरा बगीचा हो रहा है ना, अभी देखो गाइस फुल इंजॉय कर रहा हूँ मैं लिटरली गाइस, मज़ा ही आ गया आज तो। तभी फाइनली इधर से कट कर, तो उधर से रास्ता नहीं, उधर से भाई उधर फैक्ट्री वगैरह है ना, तो उधर से रास्ता नहीं, तो फाइनली बसंती को इधर से ही मोड़ता हूँ। अभी देखो गाइस कहाँ घुसा दिया। अब बे भाई अब किधर से निकलेगा, अब भाई अच्छे से निकल जा, इधर टर्न करता हूँ, अच्छे से निकल जाइयो। फाइनली गाइस निकल चुके हैं अपनी बसंती भाई, मस्त निकल चुकी है। अभी यहाँ से अच्छे से निकल जाइयो भाई, लगता तो है निकल गई अपनी बसंती, लिटरली गाइस हालत ख़राब कर दी इसने। का घर इधर है, तो अब चलते हैं अपने घर की तरफ, क्योंकि अब शाम भी होने वाली है। घर की तरफ निकल चुके, तो भाई चलते हैं घर जल्दी से। और पता है मैं जब ब्लॉग करता हूँ ना भाई मैं पढ़ाई भी नहीं कर पाता अच्छे से, तो आज मुझे भाई पढ़ाई भी करना है आज, लिटरली गाइस मैं पढ़ाई भी नहीं कर पाता भाई, बता दूँ मैं पढ़ाई नहीं कर पाता। तो अभी फाइनली भाई ब्लॉग पे थोड़ा कम फोकस रहेगा भाई, पढ़ाई पे ज़्यादा फोकस रहेगा। ऐसे तो मैं ब्लॉग करते रहूँगा, लेकिन भाई पढ़ाई भी इंपॉर्टेंट है। तो अभी फाइनली जल्दी से घर पे जाऊँगा और उसके बाद पढ़ाई स्टार्ट कर दूँगा।